दोस्तों, ये लोग वाटर पार्क में घूमने जा रहे होते हैं। तभी ये गार्ड मोटी लड़की को मना कर देते हैं और बोलते हैं, तुम बहुत मोटी हो, इस रास्ते से नहीं जा सकती। लेकिन ये मोटी लड़की गार्ड की बात ना मानकर इसकी मशीन को ही तोड़ देती है। फिर ये मोटी लड़की अपने दोस्त के साथ पानी में नाव पर जाती है, लेकिन ये नाव ही पानी में डूब जाता है। उसके बाद ये मोटी लड़की एक बच्ची को ऊपर से नीचे आते हुए देखकर ये भी बोलती है, मुझे भी ऊपर चढ़ना है। दोस्तों, ये लड़की जब ऊपर से नीचे आती है, उसे देखने पर आप भी हैरान हो जाओगे। पर उससे पहले आप सब सुंदर लड़कियों को खूब भर भर के लाइक करते हो। लेकिन आज देखते हैं अपनी प्यारी सी माँ के लिए कौन कौन वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करता है। और हो सके तो ये वाला इमोजी भी सेंड कर देना दोस्तों। ये लड़की ऊपर से बहुत स्पीड में नीचे आती है, जिसे देखकर लड़का हैरान हो जाता है और ये लड़की फूल का सारा पानी